तो अभी आप लोग जो है टाइपिंग की तैयारी कर रहे हैं, एग्जाम में कैसा टाइपिंग आने वाला है, क्या प्रोसेस रहने वाला है, आपको कीबोर्ड ले जाने देगा या नहीं ले जाएगा, एक एक बात बताएंगे हम लोग। तो सबसे पहले आप जान जाइए कि आप जो टाइपिंग करते हैं उसमें आपको जो ये जो बैक स्पेस है ये वाला, इसको एग्जाम सेंटर में या तो आपको वहां पे निकाल देगा, इस तरह से निकाल के साइड कर देगा, तो आप टाइपिंग वहां पे मारोगे, ये नहीं मार सकते। दूसरी बात बोलेंगे कि आप जो है स्पेस मारते हैं, कैपिटल लेटर करते हैं, तो ये सब लेटर को निकाल दिया जाएगा, ठीक है। निकाल ये भी आपको जो है कंट्रोल भी निकाल दिया जाएगा, शिफ्ट भी निकाल दिया जाएगा, इस तरह से जो है आपका यहाँ से शिफ्ट भी निकाल के हटा दिया जाएगा, ठीक है। इस तरह से निकाल दिया जाएगा, आपके जो आपका जो कीबोर्ड है उससे हटा के निकाल दिया जाएगा, ठीक है। और अगर बात करें, अब आप बोलेंगे क्या कि हट जाएगा तो हम लोग मारेंगे कैसे, उनका एक सॉफ्टवेयर होता है, या तो आपको एक पन्ना दे दिया जाएगा, इस तरह का एक पन्ना रहेगा, पन्ना रख के आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। किसी जैसे कि आपका आईटीबीपी का एग्जाम होता है तो आपको इसी तरह से टाइपिंग मास्टर दे दिया जाता है और उसमें आपको देख के टाइप मारना होता है, ठीक है। और मैं एक बात बताऊं, अगर एग्जाम देने जा रहे हैं तो मैं बोलूंगा आप जिस भी आप टाइपिंग में ये है, मान लेते हैं आपका ये टाइपिंग जो आपका जो कीबोर्ड है, आप पूरा हाथ बैठा हुआ आप ले जा सकते हैं और वहां पे जाके बोलिएगा कि सर मुझे इसमें मारना है, तो वो मारने दे सकते हैं, ठीक है। वो जगह जगह की बात है कि जहां मैं गया था एग्जाम देने के लिए, वहां पे क्या हुआ था क्या कि बहुत से लोग जो थे वो कीबोर्ड लेके गए थे, बोले थे सर यहाँ, क्योंकि वहां पे क्या होता है कि बहुत सारे दर्जनों जो है कीबोर्ड आता है, हो सकता है कुछ फॉल्ट के कारण या कुछ दिक्कत होने की वजह से जो है आपको दिया जाता है मौका कि आप ठीक आप लाए हैं तो आप उसको ऐड करके लगा सकते हैं, ठीक है। और एक ग्रुप में 50 एक कमरे में मान के चलते हैं तो 50 जन जो है बैठते हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैं बताऊंगा कि टाइपिंग का स्पीड कैसे किया जाता है, पहले मैं टाइपिंग करके दिखाता हूं, ठीक है। तो अभी फिलहाल इसको हम लोग थोड़ा साइड कर देते हैं, तो टाइपिंग करके दिखाते हैं, ठीक है। यही रहा हमारा एक टाइपिंग मास्टर हुआ, ठीक है। इसी के जरिए हम लोग अब मार के दिखाएंगे। सबसे पहले जो आप जो ये करते हैं, हाथ में कुछ भारी चीज ना रहे, क्योंकि आपका 10 मिनट का टाइमिंग रहता है उसमें। तो मैं फिलहाल अभी 1 मिनट का टाइपिंग मारूंगा और उसमें आपको दिखाऊंगा कि किस तरह का रफ्तार होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जो है यहाँ पे इसी से शुरू करते हैं। चलिए, तो आपने देखा, यहाँ देखिए थोड़ा सा जूम कीजिएगा जरा सा, ठीक है। यहाँ देखिए ये है एक्रोसी जो कि 95 मांगा जाता है, यहाँ 96 है, ठीक है। और नीट स्पीड जो है आपका 45 मांगा जाता है, तो मैं बोलूंगा कि जो 45 है इसे जो है 45 से कम ना होना चाहिए, दे तो आपके लिए बेटर रहेगा, ठीक है। ये यहाँ देख सकते हैं 51 है, इससे भी ज्यादा भी होता है तो ये काफी दिन बाद में यूज करा तो प्रैक्टिस करते करते हो जाएगा। तो अगर बात करें कि आपका टाइप वो वर्ड कैसे गिनाता है, जैसे कि अगर बात करें कि आप सोच रहे क्या कि हम वर्ड पर मिनट है, तो वर्ड पर मिनट, वर्ड का मतलब कितना हो गया, 5 वर्ड में आपको 5 अगर की यूज करते हैं, इस कीबोर्ड का अगर 5 को वर्ड यूज करते हैं तो आपका कुल मिला के 1 आएगा। जैसे कि मानते हैं द लिखते हैं, ठीक है, TH द, फिर स्पेस मारे, फिर इज लिखेंगे, IES इज लिखे, ठीक है। तो कितना वर्ड हो गया, THE द हो गया, एक स्पेस मारे तो चौथा हो गया, और आई लिखे तो आई में ही 5, कुल मिला के 5 गो में 1 वर्ड होता है वर्ड पर मिनट, मतलब कि वर्ड पर मिनट। इसका मतलब क्या हो गया आप लोगों का कि कीबोर्ड में 5 को यूज किए, 5 कीबोर्ड यूज किए मतलब 1 वर्ड गिनाया। आप चाहे वो स्पेस मारे हो, चाहे वो कैपिटल लेटर यूज किए हो, कुछ भी किए हो, बस सिर्फ 5 कीबोर्ड यूज किए, 1 वर्ड गिनाएगा। इस चीज को ध्यान रखिएगा। और जैसे कि मैंने बताया अभी इस तरह टाइपिंग का स्पीड यहाँ पे किया जाता है।